हेलो भाई, कैसे हो आप? ठीक हो? ये खिलौने कितने के बेच रहे हो? ये खिलौने कितने के बेच रहे हो? ये 100 रुपए का। अच्छा, ये कितने का बेच रहे हो? ये 1000 रुपए का। जी 1000 का है? इतना महंगा है? हाँ। ट्रैक्टर ट्राली ये कितने का बेच रहे हो? ये 50 का। ये 50 का? भाई बड़े महंगे हैं, बड़े महंगे। सेल नहीं लगाई आज तुमने? सेल लगाई हुई है? ये कितने का दे रहे हो? ये 60 रुपए का। ये 60 का है? वाह भाई वाह, इतने सारे खिलौने भाई, बहुत महंगे हैं ये, बहुत महंगे। ये कितने का दे रहे हैं भाई? ये इसमें क्या है, ये देखते हैं। ये पैकेट कितने का दे रहे हैं भाई दरख्तों वाले? 300 रुपए का। 300 का है? हाँ। ये ठीक है, ये जंगल है, इसमें जानवर खड़े होते हैं। अच्छा अच्छा, सही है सही है, ठीक है ठीक है। ये बाइक कितने की है भाई? ये 10 की है। ये 10 की है? ठीक है, सस्ता है। सारी चाय तो भी। ये कितने की है? 60 रुपए की। ये 20 रुपए की। 20 की है? अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है। ये हाथी कितने का है? हाथी 80 रुपए किलो। 80 रुपए। हाथी 80 का? 80 रुपये किलो के हिसाब से? अच्छा, बड़ा महंगा है भाई हाथी तुम्हारा। सही है भाई, सही है, बड़े महंगे हैं। वो क्रेन कितने की है? कौन ये? ये 100 रुपये की है? नहीं, 400। 400 रुपये की? बड़ी महंगी भाई, बड़ी महंगी तुम दे रहे हो। ठीक है, हम फिर देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके।